अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, आज आपके लिए लेके आया हूँ GT7 स्पोर्ट्स 100 का रिव्यू। पर इससे पहले तमाम भाइयों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें ताकि मज़ीद ऐसी एंटीक बाइक का रिव्यू आपके लिए लाया जा सके। शुक्रिया दोस्तों। तो ये देखें आप दोस्तों, ये इसकी लाइट देखें, बिल्कुल वो और जेन्युइन हालत में है। और ये इसके देख लें, ये शॉक्स वगैरह और इसका फ्रंट मडगार्ड देखें। और ये देखें, ये बिल्कुल ड्रम ब्रेक, और ये बहुत अच्छी है इसके अंदर वगैरह। ये इसके शीशे बिल्कुल जेन्युइन वगैरह। ये दोबारा हम मीटर आपको दिखा रहे हैं। ये इसका कलर क्वालिटी चेक करें, बिल्कुल जेन्युइन। दोस्तों, अभी तक ये गाड़ी बिल्कुल जेन्युइन हालत में है। ये इसके ब्रेक लाइट चेक करें, बिल्कुल जेन्युइन हालत में। माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। ये देखें खूबसूरती में भी, ये बिल्कुल जेन्युइन हालत में है। ना पेंट क्रोम बिल्कुल नहीं है। ये देखें इसकी टैग वगैरह आपको कावासाकी है। ये देखें बहुत ही प्यारा नायाब। ये देखें जापानी सिलेंडर 110 ज़ीरो पर है। साथ ही लास्ट में हम आपको इसका साउंड भी चेक करेंगे। ये देख बिल्कुल ओरिजिनल क्रोम, बहुत ही स्मूथ गाड़ी है माशाल्लाह से। ये इसकी चैन कवर, ये देखें बिल्कुल जेन्युइन। दोस्तों, ये इसकी बैक साइड देख लें। इसकी रोशनी कम है, इसके लिए आपके लिए माजरत, क्योंकि ये कमरे में खड़े हैं तो इस वजह से तैयार करते हैं साथ से। ये देखें बिल्कुल जापान की लाइट्स ओरिजिनल। ये शायद आप जूम करके इसको चेक कर सकते हैं। ये इसकी ये साइड किक्स, ये देखें लाइट की थोड़ी सी कमी है। ये भी हम इसको आपको इसके इशारे दिखाएंगे। ये देखें बिल्कुल जेन्युइन जापान, मेड इन जापान। जी, ये शायद आपको नज़र आ रहे हैं। तो आप किस दोस्तों को अगर इस चीज़ का आपको चाहिए हो तो आपको हम ये बिल्कुल जूम करके बता देंगे, स्क्रीनशॉट बता देंगे आपको। ये देखें इसके शीशे वगैरह, ये बैक्स पे जेन्युइन है, बिल्कुल जेन्युइन है। ये देखें दोबारा जेन्युइन क्रोम पेंट है बिल्कुल। ये देखें इसकी चाबी बिल्कुल कावासाकी ओरिजिनल जेन्युइन। ये देखें इसके बिल्कुल जेन्युइन लगी हर चीज़ इसकी, ग्रिप्स वगैरह